औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल क्वारा मुंडा टेक्निकल। ये देखें जी फ्रेंड, ये एक गाड़ी है लुमीना 2008 मॉडल 6 सिलेंडर गाड़ी है। इसके जो है ना ये राइट साइड पे जो है ना तीनों सिलेंडर बेहतरीन काम कर रहे हैं। वो जो लेफ़्ट साइड है वो काम नहीं कर रहे थे। वो मैंने जो है ना तीनों सिलेंडर का लेफ़्ट साइड का जो है ना कंप्रेशन चेक किया है। कंप्रेशन टेस्टर से वो सही है, कंप्रेशन बेहतरीन है। कोयले भी चेंज करके देखे वो भी ठीक है। और फिश का करंट राइट लेफ़्ट का भी देखा है वो भी सेम आ रहा है। और फिर अभी मैंने जो है ना इसका इनटेक मैनिफोल्ड जो है ना मैंने खोल लिया है। ये देखें, किसी भाई ने जो है ना पहले किसी ने खोला होगा। ये देखें ये बोल्ट, ये देखें ये वेल्डिंग किया हुआ है, ऐसे एक नट लगाया हुआ है। वैसे जो है ना इस तरह का होता है। ये देखें वैसे ये इस तरह का होता है। ये देखें फ़र्क देखें, ये देखें इतना बड़ा पोल लगा दिया और साथ में ये जो है ना ऐसे आल्टेशन कर दिया। तो अभी जो है ना हम इसके जो है ना इंजेक्टर भी खोलेंगे। ये देखें ये इंजेक्टर मैंने खोले इधर 10 के बोल्ट थे, 1 2 3 ये 10 के बोल्ट थे। और ये एक जो है ना ये पाइपलाइन है, ये खोलनी पड़ती है। ये कुछ ऐसे होता है, ये ऐसे, ये देखें ऐसे होता है लगा हुआ। एक पाइपलाइन होती है यहाँ पे बैठती है, ये वाला प्लास्टिक लगा के ऐसे अंदर दबाना पड़ता है जैसे जो बाहर आ जाता है। अभी जो है ना हम एहतियातन जो है ना ये गाड़ी जो है ना बहुत पुराना मॉडल है, तो हम इसका जो है ना इंजेक्टर जो है ना वो क्लीन भी कराएंगे, चेक भी हो जाएंगे कि बंद तो नहीं है, ख़राब तो नहीं है, और चेक भी हो जाएंगे, क्लीन भी हो जाएंगे, ये भी हम कराएंगे। और अभी मैं आपको और उसके नीचे जो है ना ये हैं, ये देखें ये इनटेक मैनिफोल्ड है ना, उसके नीचे ये वाला ऐसे पैकिंग होता है। ये पैकिंग ये देख सकते हैं आप, ये वाली पैकिंग, ये वाली ऐसे पैकिंग है। ये एक राइट लेफ्ट से 2 पैकिंग होती है। ये पैकिंग भी थोड़ी ख़राब है, ये भी चेंज करेंगे हम लोग। तो ये खोलना बहुत ही आसान है। अभी मैं आपको तलाजे का इनटेक मैनिफोल्ड का मैं आपको व्यू दिखाता हूँ। ये देखें ये फ्रेंड्स, ये इनटेक मैनिफोल्ड मैंने खोल लिया। ये 6 बोल्ट होते हैं, 1 2 3 4 5 ये 6 बोल्ट होते हैं। और एक इधर पीछे ये एक फिश होता है, ये निकालना पड़ता है। एक पाइपलाइन यहाँ पे होती है, एक यहाँ पे होती है, एक यहाँ पे होते हैं। 3 पाइपलाइन होते हैं। एक फिश फटल बॉडी का होता है, एक पाइपलाइन यहाँ पे होती है। तो खोलना बहुत ही इजी है। तो अभी जो है ना हम इंजेक्टर भी क्लीन करेंगे। क्लीन के बाद जो है ना क्लीन के बाद जो है ना फिर हम जो है ना इसकी जो पैकिंग है ये गैस किट की, ये देख रहे हैं ये वाली, ये भी दोनों चेंज करेंगे। और ये जो बोल्ट है जो मैंने आपको दिखाया, ये वाला बोल्ट ये सही नहीं है, ये थोड़ा टेढ़ा है, सही टाइट नहीं हो रहा है। ये भी जो है ना मुस्तामिल मंगवाएंगे या नया मंगवाएंगे, काबली मंगवाएंगे। ठीक है जी फ्रेंड्स, तो जुड़े रहिए वीडियो के साथ। जब गाड़ी रेडी हो जाएगी फिर आपको जो है ना इसका प्रोसीजर आगे का दिखाएंगे। हाँ जी व्यूअर्स, ये देखें जैसा कि मैंने आपको दिखाया था, ये इस गाड़ी के 3 सिलेंडर काम नहीं कर रहे थे ये वाली साइड के। तो ये जो है ना अभी हमको फॉल्ट मिल चुका है। ये देखें ये नीचे वाला इनटेक मैनिफोल्ड है, ये इसके ऊपर जो है ना इंजेक्टर गैलरी लगी हुई है और 6 इंजेक्टर लगे हुए हैं। ये देखें ये बोल्ट है, ये आपको मैं दिखाऊंगा। जैसे ये देखें ये ऐसे ऊपर आ जाता है, ये ऐसे डाले ना, ये देखें ऐसे, ये टाइट नहीं होता है, इसका पूरा अंदर से सीना ख़राब हो गया है, चूड़ी ख़राब हो गई है। ये वाला देखें अभी, ये देखें ये अभी टाइट हो रहा है। ये देखें अभी ऊपर खींचूंगा नहीं आ रहा ऊपर। ये देखें ये सही है, ये वाला एक ये सही है, ये इस साइड के तीनों सही हैं, ठीक हैं। ये भी टाइट होता है, ये देखें ये भी टाइट होता है, ये भी थोड़ा ख़राब है। लेकिन ये वाले जो है ना 1 ये 2 ये 1 2 2 1 ये 3 ज़्यादा ख़राब हैं, 3 जो है ना सही है। जिसकी वजह से जो है ना ऊपर ये नीचे वाला जो इनटेक लगा लेते हैं, फिर उसके ऊपर जो ऊपर वाला इनटेक जैसे मैंने आपको दिखाया था वो लगाते हैं। जिसकी वजह से जो है ना उसका कंप्रेशन पूरा हवा जो है ना लीक हो रही है, कंप्रेशन लीक हो रहा है। ये इसके ऊपर वो ये गैस किट लगती है, गैस किट के ऊपर वो इनटेक मैनिफोल्ड बैठता है। तो ये वाली जो 3 साइड है ना, इधर से जो है ना उसका कंप्रेशन जो है वो लीक होता रहता है, जिसकी वजह से पूरा इंजन जो है ना वाइब्रेशन करता है।
तो अभी जो है ना जो खरादिया है उसको हमने बुलवाया है, वो आएगा देखेगा। अगर इधर यहाँ पे इसका बन सकता है सीना, चूड़ी इसकी बना सकता है तो ठीक है, नहीं बना सकता है तो इसका इंजन जो है ना निकालना पड़ेगा। निकाल के बखरते के अपना खरादिया अपने पास ले जाएगा, इसका दूसरी तरीके से जो उसका तरीक़ाकार होगा उसको बनाएगा। तो ये कुछ इस तरह इसका फॉल्ट है। ये गाड़ी वाला बेचारा बहुत परेशान था। इसका हेड खुलवाया कहीं से बाहर वर्कशॉप से, तो इसने जो है ना ये उससे ये चूड़ियाँ ख़राब हो गई। तो ये देखें उसने ये वाला बोर्ड ऐसे जो है ना आल्टीशन करके ये इसको और मज़ीद ख़राब कर दिया। जब हमारे पास आइए तो ये तीनों सिलेंडर काम नहीं कर रहे थे। पहले मैंने कोयले चेक की, कोयले भी राइट की लेफ़्ट की राइट लगा के चेक की, फिर भी सेम। फिर मैंने स्पार्क प्लग चेक किए, वो भी ठीक थे। फिर तीन स्पार्क प्लग खोल के उसका कंप्रेशन टेस्टर गेज से उसकी कंप्रेशन चेक किया इंजन का, वो भी सही था। तो अभी लास्ट में जो है ना जो वो बोर्ड जो उसने आल्टीशन किया उसकी जगह पे हमने उसका जेन्युइन बोर्ड मंगवाया, वो भी लगा के देखा। जब टाइट करते थे तो होते नहीं थे टाइट। तो ये फॉल्ट था फ्रेंड्स। तो किसी भी भाई को ये वाला फॉल्ट जो है ना मालूम हो, अपना ना मालूम हो रहा तो ये वाला तरीक़ाकार है। तो जुड़े रहिए वीडियो के साथ। तो नेक्स्ट प्रोसीजर अभी आपको दिखाएंगे।